हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका इंग्लिश टीचर प्रदीप गोहत्रे सर अब आपके लिए 10th क्लास की सीरीज़ में नेक्स्ट चैप्टर लेके आया हूँ। दैट इज़ लेसन नंबर 5 द स्नीज़। लॉकडाउन में हम लोग घर पर ही पढ़ रहे हैं और आपकी पढ़ाई डिसकंटिन्यू न हो, इसीलिए गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सीरियस है और इसीलिए मैं आपके लिए वीडियोस ऑडियोज़ बना बना के भेज रहा हूँ। आप इसको ध्यान से पढ़ें और इसका फ़ायदा लें। ये लेसन में हम अब रीडिंग करेंगे वर्ड टू वर्ड। लास्ट तक आप देखेंगे तो क्वेश्चन आंसर भी आपको मिल जाएंगे। One beautiful evening, Ivan Chervyakov, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. As he sat there, he felt extremely relaxed and happy. But suddenly his face grew wrinkled, his eyes rolled, and he held his breath. He took off his glasses, bent forward, and hachoo, he sneezed. ये फर्स्ट पैराग्राफ क्या कह रहा है? इससे पहले हम थोड़ा कहानी के बारे में जानकारी ले लें कि ये कहानी एक व्यक्ति की है जो ओवर थिंकिंग करता है, जो ज़्यादा विचार करता है किसी चीज़ पर और उस विचार की वजह से उसकी मृत्यु हो जाती है। तो जीवन में हमें चिंतन तो जरूर करना चाहिए, लेकिन चिंता नहीं करना चाहिए। ये संदेश, ये स्टोरी हमको देती है। एक शाम की बात है, इवान चेर्व्याकोव नाम का एक ऑफिसर था जो कि एक ओपेरा हाउस यानी जहाँ नाटक होता है वहाँ बैठ के एक वहाँ का प्रसिद्ध नाटक देख रहा था, लघु नाटिका देख रहा था। और जब वो वहाँ बैठा था उसको बहुत ही रिलैक्स और खुशी महसूस हो रही थी। लेकिन अचानक उसका चेहरा रिंकल्ड हो गया, उसकी आंखें गोल हो गई और उसने अपनी सांस को रोकी, चश्मा निकाला और आगे झुक के उसने छींक दिया। उसको छींक आई। ही स्नीज्ड, स्नीज यानी छींक, और यहाँ पे वर्ब के रूप में यूज़ हुआ, वर्ब का सेकंड फॉर्म। ही स्नीज्ड, उसने छींक दिया। नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड एनीवन। पीजेंट स्नीज एंड चीफ ऑफ पुलिस स्नीजेस एंड इवन पॉलिटिशियंस स्नीज, एवरीवन स्नीजेस नेचुरली। चेर्व्याकोव डिड नॉट फील एम्बैरेस्ड एट व्हाट ही हैड डन। अभी आजकल देखिए, छींकना मना नहीं, थूकना मना है ना। तो किसान भी छींकता है, पुलिस के बड़े ऑफिसर भी छींकते हैं, यहाँ तक कि राजनेता भी छींकते हैं, हर कोई छींकता है। ये एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। चेर्व्याकोव को कोई शर्म नहीं आई जो उसने उस पर किया, उसको कोई गिल्टी महसूस नहीं हुई। ही वाइप्ड हिज नोज विथ हिज हैंकरचीफ एंड ग्लांस अबाउट him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing. उसने अपने नाक को पूछा रुमाल से और इधर उधर बड़ी विनम्रता से देखा कि भाई उसने किसी को डिस्टर्ब तो नहीं किया अपनी स्नीजिंग से। एंड देन ही फेल्ट डीपली अशेम्ड, और उसे अब अचानक से एक शर्म महसूस हुई, बुरी तरह शर्मिंदा महसूस किया। He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping his bald spot and back of his neck with his glove and muttering something. अब यहाँ पर बड़ा हास्यास्पद सीन डेवलप हो गया कि उसने देखा कि उसके सामने एक आदमी बैठा है जिसके सिर पर बाल नहीं है, वो टकला व्यक्ति है और वह अपने ग्लोव से वो सिर पर और अपने पीछे गले के पीछे साइड पर पोंछ रहा है और मुंह में कुछ बोलते भी जा रहा है। He was Chervyakov recognized General Brinchilov of the Department of Highways. ओहो, वो चेर्व्याकोव ने उसे पहचान लिया। वो डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज के जनरल थे। He was जनरल ब्रिंजिलोव। उसको चेर्व्याकोव ने पहचान लिया। एक्चुअली चेर्व्याकोव ने जब छींका था तो उसकी छींक जो थी वो जाके उसके सर पर गिरी और उसके गले पर गिर गई। अब चेर्व्याकोव बड़ी अजीब स्थिति में फंस गया। आई स्नीज्ड ऑन हिम, थॉट चेर्व्याकोव. He is not my chief, but still it is awkward. I must apologize. अब चेर्व्याकोव अपने आप से बात करने लगा, अरे मैंने उन पे छींक दिया, वो भले ही मेरी चीफ नहीं है लेकिन फिर भी ये बड़ी अजीब स्थिति है, मुझे माफ़ी मांगनी ही चाहिए। Chervyakov cleared his throat, shifted himself forward and whispered in the general's ear, I beg your pardon, your excellency, sneezed on you. I accidentally... इस तरह वो बोलने लगा। चेर्व्याकोव ने अपने थ्रोट को क्लियर किया, बड़ी हिम्मत करके आगे झुककर उनके कानों में बोला,
सर मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे आपकी माफ़ी चाहिए एक्सीलेंसी, यानी कि महानुभाव, मैंने आप पर छींक दिया है और ये बड़ी एक्सीडेंटली, यानी ये बहुत ही अचानक हो गया। वो कहना चाहता था कि ये मैंने जानबूझ के नहीं किया, ये अचानक हो गया। और ऐसा वो बोल ही रहा था तो बीच में जनरल ने उससे कहा, नेवर माइंड, अरे कोई बात नहीं, फॉर हेवंस सेक एक्सक्यूज मी, आई डिडंट मीन टू। अब इस पर चर्वियाकॉफ बोला, भगवान के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं ऐसा करना नहीं चाहता था। ओ सिट डाउन प्लीज, लेट मी लिसन टू व्हाट इज बीइंग सेड। अब जनरल ने कहा, अरे बैठ जाओ यार, कृपया करके मुझे सुनने दो नाटक में क्या कहा जा रहा है। Chervyakov was terribly confused. He smiled idiotically and began watching the opera again. अब यहाँ चर्व्याकॉफ बुरी तरह कंफ्यूज हो गया। वो एक मूर्ख की तरह मुस्कुराया और फिर से ओपेरा देखने लगा। He looked at the stage but no longer felt happy. अब वो स्टेज पे देख तो रहा था लेकिन अब वो अंदर से खुश नहीं था जैसा वो शुरू में था। एंजाइटी वॉज बिगिनिंग टू ट्रबल हिम। अब उसके अंदर अलग अलग भाव उत्पन्न होने लगे, उसके अंदर बेचैनी पैदा हो गई और उससे उसको ट्रबल तकलीफ हो रही थी। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल ही अप्रोच जनरल ब्रिंजलोव एंड मर्मर्ड, आई स्नीज ऑन योर एक्सलेंसी, एक्सक्यूज मी, यू सी आई डिड नॉट। अब अगले ब्रेक में वो फिर गया जनरल ब्रिंजलोव के पास और मरमर यानी मिमियाया, जैसे कि कुछ रिक्वेस्ट कर रहा है, मैं आपके ऊपर छींक दिया महोदय, मुझे माफ़ कर दीजिए, आप देखिए मैं ये करना नहीं चाहता था। टू डू, ओ इनफ ऑफ दैट, आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, सेड द जनरल इम्पेशेंटली ट्विचिंग हिज लोअर लिप। अब यहाँ पर जनरल ब्रिंजलोव बोलते, अरे यार बहुत हो गया ना, मैं तो पहले ही ये बात भूल चुका हूँ और आप अभी भी वहीं पर अटके हुए हो। जनरल ब्रिंजलोव ने कहा, अपने नीचे के होठ को दबाते हुए, थोड़ा सा चिढ़ते हुए उन्होंने कहा, ही सेज ही हैज फॉरगॉटन इट बट देयर इज मैलिस इन हिज आईज, थॉट चर्व्याकॉफ, ग्लांसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली। ही वोंट इवन स्पीक, आई मस्ट explain that I didn't mean it, that sneezing is a law of nature, or else he might think I was spitting. If he doesn't think so now, he will later. अब चर्व्याकॉफ के अंदर द्वंद्व चल रहा है। कहता है, अरे यार, वो कहता है कि वो भूल गया है लेकिन अभी भी उनकी आंखों में गुस्सा नजर आ रहा है। और चर्व्याकॉफ ने सोचा, उसने जनरल को बड़ी ही संदेहास्पद नज़र से देखा, वो तो बोल भी नहीं रहे मेरे से, मुझे उनको एक्सप्लेन करना ही होगा कि मैं ऐसा नहीं करना चाहता था। छींकना तो एक प्राकृतिक कानून, नेचर का लॉ है, मैं क्या कर सकता हूँ। और ऐसा तो नहीं लगता उनको कि मैंने उनके ऊपर थूक दिया, और अगर भी नहीं लगता तो हो सकता वो बाद में ऐसा सोचे। तो ऐसे विचार में अब चर्व्याकॉफ अपने अंदर ही द्वंद्व कर रहा है। On reaching home, Chervyakov told his wife about the incident. She was alarmed at first, but when she learned that Brinjolov was not her husband's chief, she felt reassured. घर पहुंचकर चर्व्याकॉफ ने सारी घटना अपनी पत्नी को बताई। उसे पहले तो एकदम से धक्का लगा, लेकिन जब उसे पता चला कि ब्रिंजलोव उसका चीफ नहीं था तो वो फिर शांत हो गई। Still, you must go and apologize, she said. He might think you don't know how to behave in society. फिर भी उसने कहा कि तुम्हें जाके माफ़ी मांगना चाहिए, शायद उन्हें लगे कि तुम्हें सोसाइटी में व्यवहार करना नहीं आता। That's just it, said Chervyakov. I have apologized, but he acted so curiously. He didn't say anything sensible, but then there was no time for conversation. यही तो मैं कह रहा हूँ भाई, मैंने उनसे माफ़ी मांगी पर उन्होंने बड़े ही क्यूरियसली, बड़ी उत्सुकता के साथ में व्यवहार किया, मतलब बड़ा अजीब व्यवहार किया। उन्होंने कुछ भी तर्कसंगत नहीं कहा, लेकिन वहाँ आगे बात करने के लिए मेरे पास समय भी तो नहीं था। इस तरह चर्व्याकॉफ ने अपने पत्नी को उत्तर दिया। The following day, Chervyakov shaved, wore his new uniform and went to Brinjolov's office to explain things to him. In the general's reception room, there was a large crowd of petitioners. Sitting at a large table in the center of the room was the general, who had already begun his reception. After he had interrogated several of the petitioners, the general raised his eyes to Chervyakov. अब अगले दिन चर्व्याकॉफ ने दाढ़ी वगैरह बनाई, अपनी नई यूनिफॉर्म पहना और ब्रिंजलोव के ऑफिस पहुंच गया।
अब जनरल के रिसेप्शन रूम में बहुत सारी भीड़ थी, अपनी याचिका लेकर लोग बैठे थे और उस एक रूम में, उसके रूम में जनरल सेंटर टेबल पे बैठ के सभी की बातों को सुन रहा था और सभी से बातें कर रहा था, सबकी समस्याएं सुन रहा था, सबसे पूछताछ कर रहा था। और अचानक उसने आंखें उठाई और चर्वियाकोव को देखा। Yesterday at the Opera House, if you remember, Your Excellency, the little office began. I sneezed and accidentally spattered on you. Excuse. उसने कहना शुरू कर दिया ब्रिंजलोव, इसने अपने चर्वियाकोव ने कि कल ओपेरा हाउस में आपको याद होगा महानुभाव, मैंने आपके ऊपर छींक दिया था एक्सीडेंटली, माफ़ कर दीजिए। उसको बीच में टोकती हो ब्रिंजलोव ने कहा, यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, व्हाट नॉनसेंस, व्हाट कैन आई डू फॉर यू। अरे भाई तुम वही चीज़ बार बार कह रहे हो, क्या मूर्खता है यार। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। Chervyakov turned pale. He won't speak to me. He said to himself, that means he's angry and I must explain the whole thing to him. अरे चर्वियाकोव एकदम पीला पड़ गया और मन में बोलने लगा, ये तो मेरे से बात भी नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये नाराज है, उसे पूरी बात समझानी पड़ेगी लगता है, ऐसा चर्वियाकोव ने सोचा। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Chervyakov stepped up to him and murmured, Your Excellency, if I dare to trouble you, it is only, I can assure you, from a feeling of repentance. I did not sneeze on purpose. Your Excellency, must you know that? अब जैसे जनरल चर्वियाकोव ने अपने आखिरी पिटिशनर, अपनी याचिकाकर्ता कोई व्यक्ति की समस्या को सुनकर उसको सॉल्व करके जब वो उठे तो चर्वियाकोव उनके पास जाके फिर बड़बड़ाया, उसने मिमी आया, रिक्वेस्ट की कि हे महानुभाव, मैं आपको तकलीफ़ देना नहीं चाहता, ये सिर्फ इतना ही है कि मैं आपको अश्योर करना चाहता हूँ कि मैं पश्चाताप करना चाहता हूँ और मैंने किसी उद्देश्य से आप पर नहीं छीका। महानुभाव आप समझ सकते हैं, आप जानते हैं। The general made a fearful face and waved his hand in despair. अब जो जनरल, उन्होंने क्या किया, अपना चेहरा एकदम डरावना बना दिया, डरा हुआ सा चेहरा बना दिया और हताशा में अपने हाथ ऊपर उठाए और आगे बोले, यू आर सिंपली जोकिंग सर, ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर। अब उसने, अरे आप तो बस मेरे साथ जोक ही कर रहे हो लगता है, और वहाँ से दरवाजे के बाहर चला गया। ही सेज आई एम जोकिंग, thought Chervyakov, but there is no joke about this at all. He is general and he can't understand what a common man like me is going through. I am not going to beg that man's pardon again. I will write him a letter, but I will not come here again. मैं जोक कर रहा हूँ, चर्वियाकोव सोचने लगा, मैं जोक कर रहा हूँ, अरे इसमें क्या जोक है, वो जनरल है और एक मैं साधारण आदमी, मैं किस स्थिति से गुजर रहा हूँ ये मुझे ही पता है। मैं अब उससे माफ़ी नहीं मांगने वाला, अब मैं उसे पत्र लिखूंगा लेकिन यहाँ दोबारा नहीं आऊँगा। ऐसा चर्वियाकोव अपने आप से बात कर रहा था। चर्वियाकोव could not stop thinking about the incident as he walked homewards. He did not write that letter to general. He thought and thought but could not think of anything to write. He decided to go back to the general the following day and explained everything in person. अब चर्वियाकोव सोचते ही जा रहा, उसका सोचना रुक नहीं रहा। घर तरफ जाते समय भी उसने लेकिन लेटर नहीं लिखा जनरल को, वो सोचते रहा पर ये नहीं सोच पाया कि क्या लिखे। अब उसने सोचा कि मैं फिर से कल जनरल के पास जाऊंगा और उस पर्सनली मिलके उनको सारी बात बताऊंगा। यहाँ चर्वियाकोव ओवर थिंकिंग कर रहा है, वही बात, जबकि ब्रिंजलोव जनरल बोल रहा है, अरे हो गया भाई हो गया, ख़त्म करो, मैं भूल गया हूँ। I came yesterday and troubled you, Excellency, he murmured as he faced the general, but not with the idea of joking, as Your Excellency remarked. I wanted to ask for your forgiveness because when I sneezed, I did not dream of joking. How could I dare do such a thing? To joke would be to show no respect for person. अब उसने जाके उससे कहा कि अगले दिन फिर पहुंच गया, बोलता है, योर एक्सीलेंसली, मैं कोई जोक नहीं कर रहा था साहब, मैं तो आपसे माफ़ी मांगना चाहता था। जब मैंने स्नीज़ किया मेरे मन में कोई जोकिंग की भावना नहीं थी और मैं कैसे ऐसा कर सकता हूँ। टू जोक वुड बी द शो, ये किसी व्यक्ति के प्रति रिस्पेक्ट शो करना नहीं होगा अगर मैं जोक करता हूँ तो। गेट आउट, रोड द जनरल, सडनली क्वेकिंग एंड ग्रोइंग रेड इन द फेस। उसको बोलते जनरल एकदम लाल हो गया, आग बबूला हो गया, बोलते गेट आउट, भाग जाओ यहाँ से। What whispered Chervyakov? He was horrified to see the general so angry. अब उसने कहा क्या, और
चर्वियाकॉफ पूरी तरह घबरा गया जनरल को इतना गुस्सा देखकर। समथिंग सीम्ड टू ब्रेक इनसाइड चर्वियाकॉफ। He stumbled through the door and out into the street. He could not see or hear a thing, and he crawled along the pavement. He walked home mechanically, and when he reached there, he lay down on a sofa without taking off his uniform and died. Oh my God! अब जैसे ही उसको डांट पड़ी, चर्वियाकॉफ अंदर से पूरी तरह टूट गया और वो अपने आप को किसी तरह उस कमरे के बाहर खींच के ले जा पाया रास्ते पे, और वहाँ पर फुटपाथ पर वो कैसे तो भी चलने लगा। उसको कुछ सुनाई नहीं आ रहा, कुछ ध्यान नहीं उसका, और जैसे तैसे समझ लो कोई मशीन उसको लेके जा रही है। इस तरह वो चलते चलते अपने घर में पहुँचा, अपने सोफे पे गिर गया, अपने कपड़े भी नहीं निकाले यूनिफॉर्म, और उसकी मृत्यु हो गई। तो साथियों, आपने इस लेसन से यही सबक लेना है कि हमें ज़िंदगी में चिंतन जरूर करना है, किसी बात पर विचार करना चाहिए, विचार विमर्श करना चाहिए, किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए, लेकिन उसको उसको अंदर लेके बैठ नहीं जाना चाहिए। पता चला हम कुछ सॉल्यूशन नहीं ढूंढ रहे, सिर्फ चिंता कर रहे, इसीलिए कहते हैं चिंता चिता से भी खतरनाक होती है। तो दोस्तों, ये सबक हमें लेसन देता है कि हमें हमेशा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए, चिंता नहीं करना चाहिए। चलो बच्चों, अब हम क्वेश्चन आंसर पे थोड़ा डिस्कशन कर ले। फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाई डिड चर्वियाकॉफ फील अशेम्ड? चर्वियाकॉफ को क्यों शर्मिंदगी महसूस हुई? ही फेल्ट अशेम्ड बिकॉज ही स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैंस हेड सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम। उसे इसलिए शर्मिंदगी महसूस हुई क्योंकि उसने एक अपने सामने बैठे एक बूढ़े व्यक्ति के ऊपर छींक दिया था। हु वॉज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड? चर्वियाकॉफ ने किसके ऊपर छींका था? ही वॉज जनरल ब्रिंजलॉफ ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज। वो जनरल ब्रिंजलॉफ था जो कि डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज से संबंधित था। व्हाट डिड चर्वियाकॉफ्स वाइफ एडवाइज हिम? चर्वियाकॉफ की पत्नी ने उसे क्या सलाह दी? आंसर, शी एडवाइज्ड हिम टू गो एंड अपोलोजाइज। ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी। उसकी पत्नी ने उसे सलाह दी कि तुम्हें जाके उससे माफ़ी मांगनी चाहिए, शायद उन्हें लगे कि तुम्हें सोसाइटी में बिहेव करते नहीं आता। हाउ डिड चर्वियाकॉफ अपोलोजाइज इन द ऑफिस? हाउ डिड द जनरल रिएक्ट? चर्वियाकॉफ ने किस तरह माफ़ी मांगी और जनरल ने कैसे रिएक्ट किया? Chervyakov reached general office. He was busy in listening to the petitioner. When he became free, he raised his eyes to Chervyakov. Chervyakov started telling the previous day's incident and wanted him to excuse. The general was annoyed. He said that he was talking about the same thing. It was nonsense. Chervyakov ने उनसे वहाँ ऑफिस में पहुँचे, वो बहुत बिजी थे, पिटिशनर को सुन रहे थे जनरल। तो जब वो फ्री हुए, उन्होंने आंखें उठा के देखा तो चर्वियाकॉफ दिखे। चर्वियाकॉफ ने अपनी बातें बताई पिछले दिन की घटना के बारे में और उनसे माफ़ी मांगी। जनरल यहाँ पर नाराज़ हो गया और उन्होंने कहा, यार तुम वही बात कर रहे हो, ये क्या नॉनसेंस टाइप काम कर रहे हो। राइट डाउन सम ट्रेट्स ऑफ चर्वियाकॉफ्स कैरेक्टर इन योर वर्ड्स। चर्वियाकॉफ के चरित्र के बारे में आप अपने शब्दों में कहिए। चर्वियाकॉफ वॉज अ सिंपल बट फुलिश पर्सन. He worried about small things. When once the general did not mind his sneezing, he should not have gone to him 3 times. He was fearful and suspicious person. चर्वियाकॉफ एक साधारण व्यक्ति था लेकिन मूर्ख था. वह छोटी छोटी चीज़ों पे चिंता करता था. जब जनरल ने उसे माफ़ कर दिया था तो उसे 3 बार उनके पास नहीं जाना था. वह एक डरपोक और संदेही व्यक्ति था. Who was Chervyakov? Chervyakov was a minor official. Chervyakov कौन था? Chervyakov एक छोटा अधिकारी था. What was Chervyakov doing in the opera house? Chervyakov ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था? He was watching a famous opera. वो एक प्रसिद्ध नाटिका देख रहा था. What did Chervyakov's wife advise him? ये हम ले चुके हैं. Why did Chervyakov die? Chervyakov क्यों मरा? The general became very angry. When he saw Chervyakov again asking for pardon, he became irritated. He asked him to get out. This shocked Chervyakov and he died. Chervyakov क्यों मर गया? जनरल बहुत गुस्सा हो गए जब उन्होंने Chervyakov को देखा बार बार माफ़ी मांगते हुए, और उन्हें गुस्सा आ गया, वो इरिटेट हो गए और उन्हें जनरल ने Chervyakov को बाहर निकल जाने के लिए कहा और इसी से Chervyakov को धक्का लग गया अंदर से और वो मर गया. What did Chervyakov think after sneezing? छींकने के बाद Chervyakov ने क्या सोचा?
चेरेकॉफ ने सोचा, आई इजनिस्ट ऑन हिम, ही इज़ नॉट माई चीफ बट स्टिल इज़ ऑकवर्ड, आई मस्ट अपोलोजाइज। उन्होंने सोचा कि यार मैंने इन पर छींक दिया, ये मेरे चीफ तो है नहीं, लेकिन ये अजीब बात है, मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए, ऐसा उन्होंने सोचा। वॉट हैपन इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में क्या हुआ? चेरेकॉफ स्नीज, चेरेकॉफ ने वहाँ पर छींका। वॉट डिड चेरेकॉफ, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर तो प्यारे बच्चों, आपने यहाँ पर लेसन पढ़ा, उसके क्वेश्चन आंसर देखे। उम्मीद करता हूँ आपको लेसन समझ में आया हो। बाकी लेसन भी इसी चैनल पर अवेलेबल है। ये आपका 5th लेसन है। सभी लेसन्स की स्टोरी पढ़े, पोएम पढ़े, उनके क्वेश्चन आंसर आप ज़रूर याद करें। ये लॉकडाउन का समय है, आपकी परीक्षा है, हमारी भी परीक्षा है बेटा। मिलजुल कर हमको बहुत अच्छा रिजल्ट देना है, घर पे रहना है, लेकिन पढ़ाई करना है। तो अपनी पढ़ाई पे ध्यान दें, और अगर आपको एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे चैनल को, कमेंट लिखें और क्या चाहिए आपको, और अपने साथियों के साथ में शेयर कर दें। थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट।